रुकिए, 80% कोल्ड और कॉफ जो बच्चों में होता है वो वायरसेस की वजह से होता है। जब आपके बच्चे को कोल्ड और कॉफ होता है तो क्या हर बार उन्हें एंटीबायोटिक्स देते हो आप? एंटीबायोटिक्स वायरसेस में काम नहीं करती हैं। ज्यादा एंटीबायोटिक्स देने से या उनको इनएप्रोप्रिएट यूज करने से एंटीबायोटिक माइक्रोबियल रेजिस्टेंस हो जाता है, बच्चों की इम्यूनिटी लो हो जाती है। हमेशा अपने पीडियाट्रिशियन से पूछ के ही मेडिसिन दीजिए। सेल्फ मेडिकेशन डेंजरस हो सकता है।